चलो भाई देखो भाई वीडियो देखो। अरे साला इसको क्या हो गया यार। अबे तुमको कितनी बार मना किया है बीड़ी मत पियो, साला तू फिर बीड़ी पी के चला आया। सुन लो बे तुम दोनों, गेहूं हमारा एकदम से करकरा गया है। अगर बीड़ी की वजह से आग लगी तो साला उसी में जला देंगे तुमको। चलो अब लोगों काम पे। साला यहाँ क्या कर रहा है? उधर जाके काट। अरे खतरनाक लोग हैं। कहाँ जा रहे? अरे यार इसको तो लाकर ही गलती कर दिया। रुको जरा, सब्र करो। अरे भैया जल्दी चलो यहाँ से। काहे बे, का हुआ? अरे वो बीड़ी पी रहे थे तो आग लग गई। अरे वाह।